So hi everyone and welcome back to the channel. So BPSC 67th notification is out as you all know. And in yesterday's video, as I told you that I will come up with a detailed video जिसमें हम सारे चीजों के बारे में बात करेंगे. What is the eligibility criteria? What is the qualification? What is the syllabus? How many number of vacancies are there in each designation, in each post? And ये वाली जो वीडियो है ये bilingual होगी, so that जो English students हैं उनको भी फायदा मिले. This video will be in the bilingual format so that English students can also understand the notification. Various students were asking about the English notification. Sir, please release the English notification. So let me tell you, BPSC does not release the English notification. The notification comes only in English, comes only in Hindi. So in this video, don't worry, I will explain each and every point in English as well as in Hindi. So ये video दोनों students के लिए है, हिंदी के लिए भी और English के लिए भी. और इस video में I will explain you each and everything about the examination. And उसके बाद शाम को जो एक video और आएगी, that in that video I will tell you the 2 month study plan, because you all know that around 2 महीने अब बचे हैं exam के लिए. So in evening I will bring to you a 2 month study plan. और अगर आप उस plan के साथ stick रहोगे, so definitely you will get go through the exam, you will get through the exam, you will pass this exam. All right, so let's talk about the each and everything about the exam. So in this video guys, we will talk about the eligibility, the qualification, the exam pattern, the syllabus and the cutoff of previous year examination. Eligibility की बात करेंगे, qualification क्या है उसकी बात करेंगे, exam कैसा आता है उसकी बात करेंगे, syllabus की बात करेंगे और पिछले सालों में क्या कट ऑफ रही है उनकी बात करेंगे. ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं एज लिमिट की. लेट्स फर्स्ट ऑफ ऑल टॉक अबाउट द एज लिमिट. सो रिमेंबर गाइज, द मिनिमम एज लिमिट फॉर ईच एंड एवरी पोस्ट ऑफ द एग्जामिनेशन इज डिफरेंट. लाइक फॉर सम एग्जामिनेशन, फॉर सम पोस्ट, इनफैक्ट नॉट एग्जामिनेशन, फॉर सम पोस्ट द एज लिमिट इज 21. कुछ पोस्ट के लिए एज लिमिट 21 है, कुछ के लिए 22 है. इस बार डीएसपी का वैकेंसी नहीं है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, देयर इज नो वैकेंसी ऑफ डीएसपी दिस टाइम. डीएसपी के लिए जो एज होती थी वो कितनी होती थी, 20 इयर्स, बट दिस टाइम देयर इज नो वैकेंसी ऑफ डीएसपी, सो वी विल नॉट टेक 20 हियर. सो 21 इज द मिनिमम एज फॉर सम पोस्ट एंड 22 इज द मिनिमम एज फॉर सम पोस्ट. टॉकिंग अबाउट द अपर एज लिमिट, सो फॉर द जनरल कैटेगरी मेल इट इज 37 इयर्स. सो बहुत ही लंबा है, और आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो 30 क्रॉस कर चुके होंगे, जिनको लग रहा होगा कि अब तो मेरा कुछ नहीं हो सकता, नाउ आई कैन नॉट गेट एनी गवर्नमेंट जॉब. सो फॉर दोज पीपल दिस इज द गोल्डन चांस. जनरल कैटेगरी फीमेल के लिए 40 इयर्स है. बैकवर्ड क्लास, अदर बैकवर्ड क्लास, मेल एंड फीमेल बोथ के लिए अगेन 40 इयर्स, एंड एससी एसटी के लिए 42 इयर्स. सो बहुत ज्यादा लंबा टाइम बीपीएससी देता है, सो दैट वन कैन अचीव हिज और हर ड्रीम्स. नाउ देयर आर सम एज रिलैक्सेशंस एज वेल. 3 इयर्स ऑफ एज रिलैक्सेशन इफ यू आर एक्स सर्विसमैन परमानेंट कमीशन. 5 years of age relaxation if you are ex serviceman short service commission. 5 years of age relaxation for government employees. If you are a government employee and if you have you are 37 years old, then you have 5 years of age relaxation. There is a relaxation of 10 years of age for the divyang people as well or the person with disabilities. Jo divyang log hai unke liye 10 saal ka hai, sarkari karmchariyon ke liye 10 saal ka hai, ex serviceman short service commission 5 saal ka hai, aur ex serviceman agar aap permanent commission mein reh chuke hain तो 3 साल का एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा. ऑलराइट, नाउ टॉकिंग अबाउट द क्वालिफिकेशन. सो व्हाट आर द क्वालिफिकेशंस, क्वालिफिकेशंस क्या है इस एग्जाम को निकालने की. सो क्वालिफिकेशन है दोस्तों ग्रेजुएशन. यू शुड हैव अ ग्रेजुएशन डिग्री फ्रॉम एनी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी अक्रॉस द कंट्री. देश में से किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी की अगर आपके पास स्नातक की डिग्री है, ग्रेजुएशन की डिग्री है, देन आप एलिजिबल हैं. एंड देयर इज नो मिनिमम परसेंटेज क्राइटेरिया, कोई मिनिमम परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं. अगर आप 40% लेके भी पास हुए हैं, देन यू आर एलिजिबल फॉर दिस एग्जाम. आप अगर 40% लेके भी पास हुए हैं तो आप ये पेपर दे सकते हैं. इफ यू हैव गॉट 40% इन योर ग्रेजुएशन इवन, देन आल्सो यू आर एलिजिबल. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द एग्जाम पैटर्न. अब एग्जाम पैटर्न को थोड़ा ध्यान से समझना. देयर इज नो चेंज इन द एग्जाम पैटर्न दिस ईयर. देयर वर सम रूमर्स, कुछ अफवाह उड़ रही थी कि एग्जाम का पैटर्न चेंज होगा, पर बीपीएससी ने बोला कि नहीं, एग्जाम का पैटर्न हम नहीं चेंज करने वाले. सो एग्जाम जो है 3 फेजेस में होता है. द एग्जाम इज कंडक्टेड इन थ्री फेजेस, प्रीलिम्स, मेंस एंड इंटरव्यू. प्रीलिम्स में होता है, मेंस होता है और इंटरव्यू होता है. इन प्रीलिम्स देयर इज वन ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर ऑफ 150 मार्क्स. देयर इज ओनली वन पेपर, ओके, वन पेपर ऑफ 150 मार्क्स, एंड देयर इज नो नेगेटिव मार्किंग. यहाँ पे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है. अगर आप कुछ क्वेश्चन में अगर आपको डाउट भी है तो आप बेहिचक, विदाउट एनी डाउट, यू कैन मार्क द आंसर. ऑलराइट,
देन टॉकिंग अबाउट द मेन, सो प्रीलिम्स ऑब्जेक्टिव 150 मार्क्स, ड्यूरेशन होता है इसका 2 घंटे का एंड कट ऑफ इसी में से डिसाइड होती है, देयर इज नो अनदर पेपर लाइक सीसैट, जैसे यूपीपीसीएस में आपने देखा होगा एक और पेपर होता है सीसैट का, तो वैसा यहाँ पे कुछ भी नहीं है। इसके बाद मेंस की बात करते हैं, तो मेंस में होते हैं 4 पेपर, एक होता है जनरल हिंदी, जनरल हिंदी जो कि 100 मार्क्स का होता है, 1 पेपर ऑफ जनरल हिंदी विच इज ऑफ 100 मार्क्स एंड इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स डोंट वरी, दिस इज वेरी बेसिक हिंदी, दिस इज वेरी बेसिक हिंदी, वन कैन ईजिली टैकल दिस हिंदी एंड मोर ओवर यू हैव टू जस्ट स्कोर ओनली 30 मार्क्स आउट ऑफ 100 टू क्वालिफाई दिस सेक्शन, केवल 30 मार्क्स आपको मार्क्स स्कोर करने हैं अगर आप इसमें से क्वालिफाई होना चाहते हैं, ये होता है क्वालिफाइंग। लेकिन जो कट ऑफ बनती है मेंस की वो बनती है इन 3 पेपर में से, जीएस 1, 2 और ऑप्शनल में से। जीएस 1 पेपर होता है 300 नंबर का, जीएस 2 भी 300 नंबर का, ऑप्शनल पेपर भी 300 नंबर का, और ऑप्शनल आपको एक ही डिसाइड करना है, एक ही सिलेक्ट करना है ऑप्शनल, 2 ऑप्शनल की यहाँ पे कोई जरूरत नहीं है, एक ही ऑप्शनल होता है 300 नंबर का पेपर, ठीक है। तो मेंस हो गए टोटल कितने नंबर का, 900 नंबर का, जिसमें से कट ऑफ बनेगी 100 नंबर का हो गया क्वालिफाइंग। सो टोटल मार्क्स इन मेंस विल कम, द कट ऑफ विल बी डिसाइडेड फ्रॉम आउट ऑफ 900 मार्क्स जीएस 1, जीएस 2 एंड ऑप्शनल, व्हाइल 100 मार्क्स ऑफ हिंदी इज क्वालिफाइंग इन नेचर एंड क्वालिफाइंग मार्क्स गाइस आल्सो वेरी लेस, 30 मार्क्स ओनली, 30 नंबर तो यार कोई भी ला सकता है हिंदी में, इतनी हिंदी तो आपको आती ही होगी आई बिलीव। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द प्रीलिम्स सिलेबस, अब प्रीलिम्स का सिलेबस क्या है, तो प्रीलिम्स के सिलेबस में जनरल साइंस जिसमें से अराउंड 30 क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, करंट इवेंट्स ऑफ नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन, 32-35 क्वेश्चन आ जाते हैं इसमें से, हिस्ट्री ऑफ इंडिया अगेन वेरी इंपॉर्टेंट 32-35। अब देखो ये जो 3 सेक्शन हैं ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, दीज 3 सेक्शन आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ बीपीएससी, बिकॉज 150 में से अराउंड 90-95 क्वेश्चन इन 3 सेक्शन में से आ जाते हैं, सो यू कैन इमेजिन दैट हाउ इंपॉर्टेंट आर दीज 3 सेक्शन। देन साइलेंट फीचर्स ऑफ हिस्ट्री ऑफ बिहार, दिस यू कैन टेक इन टू दिस, जनरल ज्योग्राफी एंड ज्योग्राफिकल डिवीजन ऑफ बिहार एंड इट्स मेजर रिवर सिस्टम, 10-15 क्वेश्चन होते हैं ज्योग्राफी से, इंडियन पॉलिटी एंड इकोनॉमी एंड मेजर चेंजेस अगेन 10-15 क्वेश्चन, इंडियन नेशनल मूवमेंट एंड द पार्टी पार्ट प्लेड बाय बिहार इन इट, ये भी हिस्ट्री का ही पार्ट समझ लो, नीट 30-35 में आ जाएगा, एंड क्वेश्चन ऑन जनरल मेंटल एबिलिटी, ये होते हैं 10 क्वेश्चन, ये फिक्स है, ये 10 क्वेश्चन ही आएंगे मैथ के, और दिस इज गाइज वेरी इजी मैथमेटिक्स, SSC CGL लेवल की मैथमेटिक्स होती है, एंड इसको करने का बेसिक तरीका यही होता है कि आप प्रीवियस ईयर के पेपर कर लो, पिछले एक बुक आती है अरिहंत की बुक आती है प्रीवियस ईयर पेपर्स की, अगर आप वो कर लोगे सारे क्वेश्चंस उसके मैथ के, तो डेफिनेटली आपके 10 के 10 क्वेश्चन हो जाएंगे, उसमें कोई ज्यादा आपको परेशानी नहीं होगी। तो ये है सिलेबस, इसको सिलेबस को कवर कैसे करना है ये मैं शाम को आपको एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा, एंड बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव होगा वो वीडियो, और 2 महीने का पूरा स्टडी प्लान उसमें हम डिस्कस करेंगे। अब आ जाओ मेंस के सिलेबस के ऊपर, तो मेंस का जो सिलेबस है उसमें सबसे पहला जो हिंदी है, हिंदी में आपके पास 4 चीजें हैं, निबंध, व्याकरण, वाक्य विन्यास एंड संक्षेपण। निबंध मीन्स एसे गाइज हेयर, निबंध मीन्स वॉट एसे, व्याकरण इज ग्रामर, हिंदी ग्रामर, दे विल आस्क क्वेश्चन ऑन हिंदी ग्रामर, वाक्य विन्यास सेंटेंस करेक्शन एंड संक्षेपण मीन्स प्रेशी राइटिंग। सो ये 4 सेक्शन होंगे हिंदी में और केवल 30 मार्क्स लाने, यू हैव टू स्कोर जस्ट 30 मार्क्स इन इट, सो आई बिलीव कि इतनी हिंदी तो आप सबकी होगी। जीएस पेपर 1 की बात करते हैं, 300 नंबर का होगा, इसमें मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इंडिया एंड इंडियन कल्चर होगा, करंट इवेंट्स ऑफ नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस, ग्राफ्स एंड डायग्राम्स। इसके ये वाला जो क्वेश्चन है, ये वाला जो पार्ट है स्टैटिस्टिकल एनालिसिस, ग्राफ्स एंड डायग्राम्स, तो अगर आपने SSC की तैयारी करी है या किसी भी एग्जाम की तैयारी करी है जिसमें क्वांट पूछा जाता है, मैथ पूछा जाता है, तो आपने DI ऑफकोर्स करा होगा, तो ये आपके क्वेश्चन बहुत प्यार से हो जाएंगे, ठीक है। 300 नंबर का ये आएगा, मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इंडिया और इंडियन कल्चर में से 1857 का जो रिवोल्ट था उससे एक क्वेश्चन आता ही आता है, तो बहुत आसान होता है, इसमें भी कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्टी नहीं होती। इंडियन पॉलिटी, इंडियन इकोनॉमी एंड ज्योग्राफी ऑफ इंडिया एंड द रोल ऑफ इंपैक्ट ऑफ रोल एंड इंपैक्ट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी इन द डेवलपमेंट ऑफ इंडिया, ये होता है अगेन 300 नंबर का, ठीक है। तो 300 और 300 ही हो गए 600। इसके बाद होता है आपका एक ऑप्शनल, ऑप्शनल में ये सभी सब्जेक्ट्स हैं, ये लिस्ट आपको गिवन है, यहाँ इंग्लिश में भी सब्जेक्ट्स मेंशन है, आप यू कैन सी हेयर दैट इंग्लिश जो भी इसका ट्रांसलेशन है यहाँ पे मेंशन है, तो आप यहाँ से देख सकते हो। एक ऑप्शनल का पेपर होगा 300 नंबर का, ऑलराइट 300 नंबर का एक ऑप्शनल का पेपर होगा। इसके सिलेबस के लिए आप bpsc.bis.nic.in पे जाओगे तो आपको इंडिविजुअल सिलेबस मिल जाएगा, आपका जो भी सब्जेक्ट है आप उसका सिलेबस वहां से देख सकते हो। Now these two optional courses guys we are providing commerce and accountancy और management। अगर आप हमारे courses में enroll करना चाहते हैं
तो हमारे दो ऑप्शनल के कोर्सेज हैं, कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी बीपीएससी कंप्लीट कोर्स भी है, प्री और मेंस का, बीपीएससी मेंस का सेपरेट कोर्स है, और बीपीएससी ऑप्शनल कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी और बीपीएससी ऑप्शनल मैनेजमेंट। इसमें ये सभी चीज आपसे पूछी जाएंगी, अकाउंटिंग एंड फाइनेंस और ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी और इंडस्ट्रियल रिलेशन, दो सेक्शंस हैं इसके अंदर, अकाउंटिंग ऑडिटिंग एंड टैक्सेशन, बिजनेस फाइनेंस एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, प्रोविजंस ऑफ द नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट ऑफ 1881। ये सिर्फ उनके लिए है जिनका ऑप्शनल कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी या मैनेजमेंट होगा। ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी एंड इंडस्ट्रियल रिलेशन में ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर और इंडस्ट्रियल रिलेशंस, मैनेजमेंट भी दो सेक्शंस हैं, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर एंड मैनेजमेंट, ऑर्गेनाइजेशनल डिजाइन, इकोनॉमिक एनवायरमेंट, स्टैटिस्टिकल मेथड, क्वांटिटेटिव मेथड्स, मार्केटिंग मैनेजमेंट, इकोनॉमिक डेवलपमेंट डिसीजंस, एक्सपोर्ट इंसेंटिव्स एंड प्रमोशनल स्ट्रेटजीज, प्रोडक्शन एंड मटेरियल्स मैनेजमेंट, फाइनेंशियल मैनेजमेंट एंड एचआरएम। तो ये कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी और मैनेजमेंट का कंप्लीट सिलेबस है, एंड इसका जो कोर्स है वो हम भी प्रोवाइड करा रहे हैं, तो आप anujindal.in पे जा सकते हैं और आप कोर्स अवेल कर सकते हैं। कट ऑफ्स की बात करते हैं, तो 64th की जो प्रीलिम्स की कट ऑफ गई थी वो गई थी जनरल की मेल की 97 और फीमेल की 86। मैं केवल जनरल की कट ऑफ की बात करूंगा, बाकी आप यहाँ पे लिस्ट देख सकते हो। और 65th की गई थी मेल की 97, फीमेल की 91, जो कि ऑफकोर्स 66th में बढ़ के 108 हो गई थी। तो आप देख सकते हो कि कट ऑफ जो है वो बढ़ रही है, बट यस, इसमें इतनी कोई चिंता करने वाली बात नहीं है, कट ऑफ बढ़ने दो, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम बहुत आसान है, एग्जाम को कैसे क्रैक करना है ये मैं आपको बताऊंगा, अगर आपने मेरी बताई हुई स्ट्रैटेजी को फॉलो किया डेफिनेटली आपका एग्जाम निकलने वाला है। 66 में कट ऑफ गई थी 108 प्रीलिम्स की, ऑलराइट। इसके बाद फाइनल कट ऑफ की बात करते हैं 64th की, अभी फाइनल हाल ही फिलहाल में रिजल्ट आया है, 535 कट ऑफ गई है फाइनल 64th की बीपीएससी कट ऑफ, जो कि हाल ही में अभी रिजल्ट आया। ओके, अब जो हिंदी वाला नोटिफिकेशन है उसमें जो वैकेंसी दे रखी है वो सारी की सारी हिंदी में लिखी हुई है, सो आई बिलीव कि आप में से कई स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको वो डेजिग्नेशन का मतलब ही नहीं समझ में आ रहा होगा कि वो क्या है, तो इसलिए मैंने उसको वहां पे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है। तो देख सकते हैं, बिहार स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस 88 वैकेंसी, बहुत सारी वैकेंसी है। असिस्टेंट टैक्स कमिश्नर स्टेट 21 वैकेंसीज, जूनियर इलेक्शन ऑफिसर 4 वैकेंसीज हैं इसकी, बिहार एजुकेशन सर्विसेज 12 वैकेंसीज, डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग ऑफिसर 2 वैकेंसी हैं इसकी, लेबर सुपरिटेंडेंट की अगेन 2 वैकेंसी है, डिस्ट्रिक्ट ऑडिट ऑफिसर 5 वैकेंसी, असिस्टेंट कमिश्नर सोशल वेलफेयर 12 वैकेंसीज हैं इसकी, असिस्टेंट कमिश्नर चाइल्ड वेलफेयर 4 वैकेंसी है, असिस्टेंट प्लानिंग ऑफिसर 52 वैकेंसी, 52 वैकेंसीज आर देयर, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर 133, सिटी एग्जीक्यूशन ऑफिसर 110, सिटी एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सॉरी, रेवेन्यू ऑफिसर की 36 वैकेंसी है, सप्लाई इंस्पेक्टर की 4 है, ब्लॉक पंचायती राज डेवलपमेंट ऑफिसर 18 एंड ब्लॉक एससी एसटी वेलफेयर ऑफिसर 52। सो टोटल वैकेंसीज गाइज अभी तक 555 बताई गई हैं, बट आई बिलीव कि ये वैकेंसी अराउंड 700 के आसपास पहुंचेगी, बिकॉज अभी अभी हाल ही में न्यूज़पेपर में भी एक आर्टिकल आया था, लोकल न्यूज़पेपर है बिहार का, 106 वैकेंसीज इसके अंदर और ऐड होंगी, जो कि एग्जाम के कंप्लीट होते होते अराउंड ये 700 के आसपास वैकेंसी बनेंगी। आपके एग्जाम फॉर्म भरने की डेट है 30 सितंबर 2021 से लेके 5 नवंबर 2021, तो 5 नवंबर का वेट मत करो, 30 सितंबर को पोर्टल खुलेगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू होंगी 2021 से, 20 नहीं, 30 सितंबर 2021 से 5 नवंबर 2021, और लास्ट डेट का वेट मत करना, और जितना जल्दी हो सके फॉर्म भर देना अगर आपको मनचाहा सेंटर चाहिए तो। सम स्टूडेंट्स आर आस्किंग कि दिल्ली में सेंटर पड़ेगा क्या, नहीं, दिल्ली में सेंटर नहीं पड़ता, बिहार में ही इसका सेंटर पड़ेगा। जितना जल्दी फॉर्म भरोगे तो पटना आप उसमें आप डाल सकते हो, तो पटना जनरली आपका सेंटर पड़ जाएगा, तो पटना इज रीचेबल, शाम को बैठो ट्रेन में सुबह पहुंच जाओ, या फ्लाइट से जाना चाहते हो तो 2 घंटे की फ्लाइट होती है बस। एंड ऑफकोर्स एग्जाम फीस 600 रुपए है जनरल के लिए, बाकी सारा आप देख सकते हो, जैसे आप फॉर्म भरोगे आपको पता चल जाएगा कि क्या है कैसे है। तो ये थी गाइज डिटेल्स अबाउट दी बीपीएससी वैकेंसीज एंड बीपीएससी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की कंप्लीट यहाँ पे डिटेल है। और अगर आप कोर्स खरीदना चाहते हैं तो 67 बीपीएससी मैनेजमेंट का कंप्लीट कोर्स है हमारे पास, कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी का है, बीपीएससी मेंस का कंप्लीट कोर्स है, बीपीएससी प्रीलिम्स एंड मेंस का है। इसमें बहुत ही जल्द हम लोग डिस्काउंट रिलीज करने वाले हैं, तो जल्दी से पोर्टल पे जाइए courses.anujindal.in और इन कोर्सेज को अवेल करिए। शाम की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि कैसे आप इन 2 महीने में अपने स्टडी को प्लान आउट करें, और अगर आप सेल्फ स्टडी भी कर रहे हैं तो भी मैं उसके लिए आपको प्लान बताऊंगा, और अगर आप कोर्स ले लेंगे तब तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, सिर्फ ये जरूरी नहीं है कि अब आप हमारा कोर्स लेके एग्जाम निकालेंगे, आप खुद से पढ़ के भी आप इस एग्जाम को निकाल सकते हैं। कोर्स सिर्फ आपको ये मदद करेगा कि आपको इधर उधर की चीज़ें सोर्स जो होंगी वो एक जगह पे आप कंपाइल मिल जाएंगी, और बहुत ही शानदार वीडियो लेक्चर्स इसमें अनुज सर द्वारा, शुभम सर द्वारा,
अनुज सर एंड शुभम सर एंड हनीश सर ने इसमें कॉमर्स एंड मैनेजमेंट बनाया है। बीपीएससी प्री और मेंस में मेरा बहुत सारा कॉन्ट्रीब्यूशन है इसमें, तो बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है। अगर आपको सारी चीजें एक जगह पे चाहिए अलॉन्ग विद मॉक टेस्ट, इसमें मॉक टेस्ट सीरीज भी होती है, 10 मॉक टेस्ट हम फ्री में देते हैं इसमें, तो आप ये कोर्स ले सकते हैं। शाम को मिलते हैं एक नई वीडियो में जिसमें वी विल डिस्कस अबाउट दी 2 मंथ स्टडी प्लान। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, ऑल द वेरी बेस्ट फॉर द एग्जाम। गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस।